गैर मौसमी आंधी और बारिश से केले की फसल हुई तबाह और बर्बाद। ये सनसनीखेज वाकया गुलबर्गा जिला के कमलापुर तालुका के बेलाकोटे गांव में पेश आया। किसान मल्लप्पा की 2 एकड़ केले की फसल गैर मौसमी आंधी और बारिश की वजह से तबाह व बर्बाद हो गई। किसान मल्लप्पा ने अपने 2 एकड़ जमीन में केले की 2000 फसलें उगाई थी, जो कि बारिश और हवा के असर से मुकम्मल तौर पर गिर गई है और तबाह व बर्बाद हो गई है। बता दें कि किसान मल्लप्पा, जिसने अपने 2 एकड़ जमीन पर तकरीबन 2 लाख खर्च करके केले उगाए थे और वो 5 लाख की आमदनी की तवक्को कर रहा था, जो कि अब पूरी तरह से कंगाल हो चुका है। लिहाजा किसान मल्लप्पा केले की फसल के इस नुकसान के मुआवजे की हुकूमत से अपील कर रहा है। आइए देखते और जानते हैं गुलबर्गा न्यूज की ये रिपोर्ट। This video is sponsored by Max Multi Speciality Hospital, 24/7 emergency trauma and critical care center with advanced services located at Hagarga Circle, Ring Road, Gulbarga.